सरिता जी, आपके लिए एक प्यार भरी शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। सरिता जी, आजकल रातों को नींद कम, आजकल रातों को नींद कम और तुम्हारी याद ज़्यादा आती है, तुम्हारी याद ज़्यादा आती है। सरिता जी, हमेशा के लिए रख लो ना, हमेशा के लिए रख लो ना मुझे अपने पास। कोई पूछे तो बता देना, कोई पूछे तो बता देना, प्यार करने वाला है मेरा दिल से। बहुत याद आती है तुम्हारी। आई लव यू मेरी जान, आई लव यू टू।